दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ पक्षियों के बारे में 5 ऐसे अमेजिंग फैक्ट जो आप शायद ही जानते हो। नंबर 1, ऑस्ट्रेलियन पेलिकन के पास दुनिया का सबसे लंबा चोंच पाया जाता है। नंबर 2, घड़ियाल एक ऐसा पक्षी है जो कभी ज़मीन पर नहीं बैठता। नंबर 3, हमिंगबर्ड एकमात्र चिड़ियों का समूह है जो पीछे की ओर भी उड़ सकता है। नंबर 4, अफ्रीकन ग्रे पैरोट दुनिया का सबसे ज़्यादा बोलने वाला तोता है। नंबर 5, पेरिगन फैल्कन दुनिया का सबसे तेज़ पक्षी हैं।